अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं खालिद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। मेरा एक दोस्त यूएस से आ रहा था, तो हमने सोचा कि क्यों ना एक परफ्यूम का मीटअप रखा जाए। तो हम ऐसी मीटअप महीने में तकरीबन एक दफ़ा ज़रूर रखते हैं, जिसमें हम सारे दोस्त मिल जाते हैं और अपने अपने परफ्यूम्स ले आते हैं। मुझे परफ्यूम्स का बहुत ज़्यादा शौक़ है, और इसमें डिज़ाइनर परफ्यूम्स और नीश हाउसेस थे, जिस तरह ये क्रीड वगैरह हो गया, टॉम फोर्ड और अमवाज। इनके लिए मैं रिव्यूज़ भी लिखता हूँ, तो काफ़ी मज़ा आता है। मैंने सोचा कि क्यों ना आप लोगों से इसको ज़रा शेयर करूँ कि कितने सारे परफ्यूम्स हम ले आते हैं और उनको हमने टेस्ट कर रहे होते हैं। बहुत मज़ा आया उसमें। तो ये है हमारा गैलेक्सी S23 अल्ट्रा ग्रीन कलर में। मुझे इस दफ़ा ग्रीन कलर पसंद आया था। इसमें एक मेट ब्लैक और वाइट था, एंड आई थिंक कोई पर्पल किस्म का, बट आई थिंक ये ग्रीन कलर मुझे अच्छा लगा, तो इसलिए मैंने इसको ऑर्डर कर दिया। इसमें एक रेड कलर भी था, लेकिन रेड एकदम से अवेलेबल तो नहीं था, इसलिए सोचा कि चलो ग्रीन ही ठीक है। अभी इसको खोलते हैं। वैसे इसको मैं ऑलरेडी थोड़ी देर के लिए खोल चुका हूँ। लेट्स लेट्स सी द बॉक्स फर्स्ट। तो बॉक्स बेसिकली एक छोटा सा इस किस्म का बॉक्स आता है, जो इसमें सिर्फ फ़ोन ही, मुझे लगता है कि सिर्फ फ़ोन ही है, पतला सा बॉक्स। और इसमें है क्या क्या, इसमें लिखा है कि Samsung Galaxy S23 Ultra, S Pen, USB cable and quick start guide. That's all. Oh my God. यहाँ पे लिखा हुआ है मेड इन वियतनाम, और ये 512 GB विद 12 GB रैम। ओके, यानी वियतनाम की फ़ोन हम यूज़ करेंगे। चलो खोलते हैं इसको। तो खोलने की, देखो ये स्टिकर आप देख सकते हैं कि मैंने उसको हटा दिया था। खुल जा भाई, खुल जा। हाँ, देयर यू गो। ओके, तो ये जना खुल गया। हाँ, तो पूरे बॉक्स में आपको सिर्फ ये इस तरफ फ़ोन नज़र आ रहा है, और इस तरफ मेरे ख्याल में इसके जो बाकी पैक है, और उसमें आई थिंक कि सिर्फ यूएसबी केबल है और सिम इजेक्टर जो पिन होती है ना, तो वो इसमें ऐड है। दैट्स ऑल। तो फ़ोन की तरफ, फ़ोन को ऐसे हम उठाएंगे, इसको करेंगे साइड में। तो फ़ोन पहले पीछे से, ये स्टिकर छोटा सा लगा हुआ है, इसको हम फेंक देते हैं साइड में। और ये ग्रीन अच्छा है यार, काफ़ी अच्छा है। ग्रीन कलर मुझे काफ़ी अच्छा लगा था। तो ये इसका ग्रीन कलर नॉट बैड। और फ्रंट पे स्टिकर, इसको आप हटाते हैं, तो ये देयर यू गो। अच्छा, इसमें एक बात है कि जब आप इसको स्टार्ट करते हैं तो देखें लिखा आता है कि इंसर्ट सिम कार्ड टू यूज़ सेटअप। किधर गया? तो इंसर्ट सिम कार्ड टू यूज़ स्टार्टअप सेटअप विज़िट जो भी है। तो पहले फ़ोन्स जो हैं वो सिम कार्ड्स के बगैर भी स्टार्ट हो जाया करते थे, लेकिन अभी नहीं होते हैं मेरे ख्याल में। अब इसमें सिम कार्ड डालनी पड़ेगी। सिम कार्ड ऑलरेडी मेरे जो करंट फ़ोन है उसमें है, तो ऑब्वियसली मैं फिर उसकी वीडियो शायद ना बना सकता। तो मैंने सोचा कि क्यों ना आप उनके साथ इसको शेयर करूं। और ये इसका पेन, जिसकी वजह से मैंने ये लिया है, क्योंकि पेन मैं बहुत यूज़ करता हूं। और जब ये नोट सीरीज़ ख़त्म हो गई थी तो मुझे काफ़ी दुख हुआ था। लेकिन इन्होंने दोबारा इसको स्टार्ट कर दिया है। इसको सैमसंग गैलेक्सी S20 जो अल्ट्रा सीरीज़ है, तो वो आप उसमें पेन यूज़ कर सकते हैं। तो ये था इसका पेन। और बस बॉक्स में यार और कुछ भी नहीं होता है बॉक्स में। दैट्स इट। अभी ये लोग चार्जर भी नहीं देते हैं, क्योंकि पहले तो एटलीस्ट वो चार्जिंग पोर्ट दे देते थे, लेकिन अभी सिर्फ केबल दे रहे हैं। केबल इसकी वही है, USB-C ही इसमें यूज़ होगी। कहाँ गया भाई? चल, एनीवेज, तो हाँ, तो USB-C यहाँ पे यूज़ होगी। यहाँ पे सिम कार्ड है। इसमें इंटरनल मेमोरी कार्ड आप यूज़ नहीं कर सकते हैं, लेकिन ये 512 GB रैम है, और इसका 12 GB 512 GB। तो इसका 512 GB
हार्ड डिस्क है और 12 GB रैम है। तो नॉट बैड, आई थिंक आई लाइक इट। एंड इसमें देखते हैं कि फिर इसमें वीडियोस वगैरह बनाऊंगा या सेल्फी वगैरह, जो देखते हैं कि क्या परफॉर्मेंस क्या है इसकी, जो करंटली मैं यूज़ कर रहा था तो उससे बेहतर है कि नहीं है। मेरा ज़्यादातर इरादा नोट 20 की तरफ था, लेकिन बस जब ये निकला है तो सोचा कि चलो ठीक है, इसी को ले लेते हैं। आईफोन से मुझे कुछ ख़ास इतना लगाव नहीं है, कभी यूज़ ही नहीं किए, और बाकी मेरे जितने भी गैजेट्स हैं तो वो यूजली सैमसंग के ही होते हैं। तो इसीलिए बस ये आपस में पेयरिंग वगैरह ये सब कुछ फिर इजी रहता है। अगर स्टार्ट से मैंने एप्पल लिए होते या मैकबुक वगैरह तो फिर शायद मैं फ़ोन उन्हीं का यूज़ करता। लेकिन है बहुत ही खूबसूरत आईफोन प्रो 14 मैक्स जो है, उसका कैमरा बहुत अच्छा है। लेकिन ये कि मुख्तलिफ मैंने यूज़ किए हुए हैं, गूगल पिक्सल भी मैंने यूज़ किया हुआ है, बहुत अच्छे फ़ोन है। गूगल पिक्सल का कैमरा बहुत ज़बरदस्त है। और जो इसी तरह जो वन प्लस हैं या हुआवे वगैरह के जो फ़ोन्स हैं, ये बहुत अच्छे फ़ोन हैं, लेकिन उनमें जो हाई एंड फ़ोन्स होते हैं वो वाले, तो अभी चूँकि बस यहाँ पे इन्हीं का दौर है तो चलो इसी को यूज़ करके देखते हैं कि क्या रिज़ल्ट आता है।